गुड मॉर्निंग एवरीवन, वेलकम टू अवर चैनल आरडीएस ग्रुप क्लास। एज यू नो, टुडे वी आर गोइंग टू स्टार्ट अवर ग्रामर पोर्शन विद चैप्टर 6। एज यू नो दैट वी हैव कंप्लीटेड चैप्टर 3 ऑलरेडी एंड वी हैव टेकन 3 चैप्टर्स फ्रॉम द बैक साइड, सो वी हैव कंप्लीटेड 6 चैप्टर। नाउ वी विल मूव फॉरवर्ड टू अवर चैप्टर 4। इन चैप्टर 4 यू कैन सी द टाइटल ऑफ द चैप्टर 4 इज questions. So our title is question. Now we can see whatever is given in the question. First you read this sentence. First I will explain you book, then I will move forward to our notebook work, whatever is given. And before starting, strictly I am telling you that it is not as a literature. You all will learn literature portion if there is any confusion in English literature portion, then you will learn that, okay, and leave the explanation. But in grammar portion, only explanation is very essential for you. As you know that if you don't understand the concept of the grammar portion, then you will not able to do the grammar worksheets, okay. And in examination I have seen you, there are so many students who have done the literature work very easily and got full marks in literature portion, but I have given I think in 4 marks or say in 8 marks, okay, I have given you grammar portion and most of the students have done wrong. Only sincere students have done the right, okay. I will tell you that there are so many students like average students or weak, they all have done the grammar portion wrong because they didn't understand the concept of the chapter. So in grammar portion it is very important to understand the concept of the chapter. What is the chapter saying? And if you have any confusion in the grammar portion, then write in the comment box. I will explain you again each and everything, okay. But listen very carefully what I'm explaining. If you see my video very carefully, if you watch my video very carefully and listen each and everything and understand all the things, then definitely you are able to do the worksheet. Otherwise you are unable and you will fail in your exam, because I will give you grammar portion in exam. And half yearly, as you all know, that half yearly contains 80 marks, and in 80 I will give you 30 marks grammar portion. I will give you 30 marks of grammar portion. So what will you do, okay? So listen very carefully, okay. Now come to the topic. First thing is that कि सबसे बड़ी चीज़ ये जो मैंने आपको इतनी देर ये लेक्चर दिया, जो एक्सप्लेनेशन दिया, उसका सबसे बड़ा बात ये है कि ग्रामर को आप रट नहीं सकते हैं, आपको समझना होगा. अगर मैं आपको समझा रही हूँ क्लियरली, तो एक एक चीज़ आप अच्छे से समझिए और डेफिनेटली आपको समझ में आएगी. अगर आप इसको ऐसे टेक इट ईजी लेंगे और नहीं समझना है, नहीं करना है, तो आप कर नहीं सकते हैं ग्रामर, ठीक है ना. एग्ज़ाम में आपके 30 मार्क्स पूरे के पूरे कट जाएंगे, आप कुछ नहीं कर सकते. मैं दूंगी नहीं फ्री के मार्क्स अगर आप पढ़ेंगे नहीं तो, और ग्रामर मैं दूंगी ज़रूर, ठीक है. तो सुनिए डेली डेली वीडियो बहुत केयरफुली और समझिए चीज़ों को, और कहीं भी कंफ्यूजन हो देन राइट इन कमेंट बॉक्स. आई विल एक्सप्लेन अगेन, ओके. ऑन आई विल एक्सप्लेन इन माई नेक्स्ट वीडियो अगेन. मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको दोबारा समझा दूंगी सारी चीज़ें, ठीक. Okay, now as you can see our topic is question. Everybody know question क्या होता है? Question क्या होता है? जहाँ हम किसी से कोई चीज़ पूछते हैं, in हिंदी we can say, अगर हमने आपसे कोई चीज़ पूछी, अगर हमने आपको कोई चीज़ बताई, if I tell you something then it is a statement, but if I ask something to you then it is question. अगर हम आपसे कोई चीज़ पूछते हैं तो ये क्या होता है? ये question होता है. First you read the sentence. He is ill. वो बीमार है. He is ill. Now you tell me. It is a statement or question. ये एक statement है कि question है. So he is ill. वो बीमार है. ये क्या है? ये एक statement है. Is he ill? क्या वो बीमार है? Is he ill? क्या वो बीमार है? Question mark.
तो ये क्या हो जाएगा, इजी हिल, क्या वो बीमार है, ये क्या हो जाएगा आपका क्वेश्चन होगा। एंड मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज दैट आफ्टर राइटिंग द क्वेश्चन स्टेटमेंट वी विल ऑलवेज पुट अ क्वेश्चन मार्क एट द एंड ऑफ द क्वेश्चन। सबसे एंड में हम क्या लगाते हैं, क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। नाउ लिसन, द फर्स्ट सेंटेंस स्टेट और टेल समथिंग, पहला सेंटेंस कुछ बता रहा है। द सेकेंड सेंटेंस आज समथिंग एज आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू, मैंने भी तो आपको यही कहा। फर्स्ट क्वेश्चन कुछ आपको बता रहा है, एंड सेकेंड जो क्वेश्चन है वो आपसे कुछ पूछ रहा है। तो फर्स्ट क्वेश्चन इज अ स्टेटमेंट एंड सेकेंड क्वेश्चन इज अ क्वेश्चन। द सेकेंड सेंटेंस इज अ क्वेश्चन, तो सेकेंड सेंटेंस क्या हो जाएगा आपका क्वेश्चन। क्लियर, द फर्स्ट सेंटेंस स्टेट और टेल समथिंग, तो द फर्स्ट सेंटेंस इज अ स्टेटमेंट, द सेकेंड सेंटेंस आस्क समथिंग, सो सेकेंड सेंटेंस इज अ क्वेश्चन। वो क्या हो जाएगा क्वेश्चन, जब हम किसी से कोई बात पूछे तो क्वेश्चन हो जाता है वो। और सबसे इम्पॉर्टेंट थिंग होती है क्वेश्चन की, कि हम सेंटेंस के लास्ट में क्वेश्चन मार्क लगाते हैं। नेक्स्ट, नोट द क्वेश्चन मार्क और मार्क ऑफ इंट्रोगेशन एट द एंड ऑफ द सेकेंड सेंटेंस। अब देखिए जो सेकेंड सेंटेंस के एंड में हम क्या लगाएंगे, नोट द क्वेश्चन मार्क और मार्क ऑफ इंट्रोगेशन एट द एंड ऑफ द सेकेंड सेंटेंस, है ना। सेकेंड सेंटेंस के लास्ट में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे क्वेश्चन मार्क लगा हुआ है। तो हमें अगर इफ वी आर आस्किंग क्वेश्चन, अगर हम क्वेश्चन पूछ रहे हैं, देन वी ऑलवेज पुट क्वेश्चन मार्क एट द एंड ऑफ द सेंटेंस। नाउ कंपेयर द फॉलोइंग सेंटेंस, नाउ वी कंपेयर। फर्स्ट थिंग इज दैट यू कैन से हेयर इज गिवेन स्टेटमेंट एंड हेयर इज क्वेश्चन। नाउ यू कैन सी विद द हेल्प ऑफ द दीज स्टेटमेंट्स एंड क्वेश्चंस दैट व्हाट इज द डिफरेंस बिटवीन अ स्टेटमेंट एंड अ क्वेश्चन। फर्स्ट हेयर इज रिटन आई एम लेट, मैं लेट हूँ। एम आई लेट, क्या मैं लेट हूँ। आपने क्या देखा, हेल्पिंग वर्ब जानते हो आप क्या होता है। सबसे पहले आप देखिए हेल्पिंग वर्ब क्या होता है। हेल्पिंग वर्ब जो होती है जैसे कि इज, एम, आर, वॉज, वर, डू, डज, डिड, हैज, हैव, हैड, शैल, विल, दीज आर हेल्पिंग वर्ब। अगर आपसे कोई पूछे हेल्पिंग वर्ब क्या होती हैं, इज, लिसन वेरी केयरफुली एवरीवन, इज, एम, आर, वॉज, वर, और भी बहुत सारी जो मैंने बताई, हैज, हैव, हैड, विल, शैल, ये सारी क्या होती है, हेल्पिंग वर्ब होती हैं। तो जब सेंटेंस को हम क्वेश्चन में बनाते हैं तो क्या करते हैं, हेल्पिंग वर्ब जो होती है, हेल्पिंग वर्ब यहाँ पे एम है, तो जो हेल्पिंग वर्ब होती है वो उसको हम उठा के आगे रख देते हैं। ठीक है, फर्स्ट वी राइट हेल्पिंग वर्ब एंड देन राइट द सेंटेंस। सो आपने यहाँ पे देखा सेंटेंस था आई एम लेट, हेल्पिंग वर्ब, व्हाट इज हेल्पिंग वर्ब हियर, एम, एम पहले लिख दिया और सेम आपने कॉपी कर दिया, आई लेट, क्या मैं लेट हूँ। नेक्स्ट, द विंडोज आर ओपन, विंडो खुली हैं, द विंडोज आर ओपन, खिड़कियाँ खुली हैं, तो आर यहाँ पे है हेल्पिंग वर्ब, एज यू कैन सी मैंने बताया आर है हेल्पिंग वर्ब, आर को आप उठा के आगे रख देंगे, आर द विंडोज ओपन क्वेश्चन मार्क। नेक्स्ट, दीज बॉयज वर अब्सेंट, वर इज अ हेल्पिंग वर्ब एंड यू हैव रिटन द वर्ब एट द स्टार्टिंग ऑफ द सेंटेंस, वर दीज बॉयज अब्सेंट क्वेश्चन मार्क। रमा हैज़ अ पैरेट, हैज़ आप पहले लगा दीजिए। अच्छा, यहाँ पे ये हैज़ एज अ हेल्पिंग वर्ब नहीं दिया है, ठीक है, यहाँ पे जो हैज़ है वो एज अ हेल्पिंग वर्ब यूज़ नहीं किया गया है। यहाँ पे हैज़ जो है वो पोजेशन की बात कही गई है, हैज़ की मेरे पास ये चीज़ है, अधिकार की बात कही गई है। और ये जो आपका सेंटेंस है वो एक सिंपल सेंटेंस है, इट्स अ सिंपल सेंटेंस, तो इसको आप सिंपल सेंटेंस की तरह लेंगे। तो आपका जब जो है सिंपल सेंटेंस होता है, दैट मीन्स जो आपका फर्स्ट होता है प्रेजेंट टेंस का, जो आपका फर्स्ट होता है सिंपल सेंटेंस, उसकी जो हेल्पिंग वर्ब होती है डू होती है और डज होती है। तो अब रमा हैज़ अ पैरट, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, हाँ, सिंगुलर के साथ हम डज यूज़ करते हैं, प्लूरल के साथ डू यूज़ करते हैं, तो हमारा ये जो रमा है वो क्या है, सिंगुलर है, तो विद सिंगुलर वी ऑलवेज यूज़ डज, तो हम क्या लिखेंगे, डज रमा हैज़ का क्या हो जाएगा, हैव अ पैरट। ओके, डज रमा हैव अ पैरट, क्या रमा के पास पैरट है। नेक्स्ट, ही, इसमें भी सेम है, यहाँ पे एज अ हेल्पिंग वर्ब ही हैज़ नो मनी नहीं यूज़ किया गया है, सो ये क्या हो जाएगा, ही हैज़ नो मनी, तो अब इसको क्या लिखेंगे, डज ही, देखिए एक और इसकी आइडेंटिटी क्या होती है कि हैज़ और हैव के साथ
अगर आपकी थर्ड फॉर्म आ रही है तो ये एज अ हेल्पिंग वर्ब यूज़ किया गया है. हैज़ और हैव जो होता है उसके साथ हमेशा वर्ब की थर्ड फॉर्म आती है. पर आप यू कैन सी है यहाँ कहीं थर्ड फॉर्म दी गई है, नहीं दी गई है ना, इसके बाद वर्ब ही नहीं दी गई है. रमा हैज़ अ पैरट, रमा के पास एक तोता है और पैरट आपका नाउन है, ये कोई वर्ब नहीं है. तो हेल्पिंग वर्ब के बाद वर्ब भी होगी तभी तो सेंटेंस बनेगा. तो यहाँ पे थर्ड फॉर्म नहीं दी. अगर थर्ड फॉर्म हो हैज़ और हैव के बाद तो आप मानेंगे कि ये क्या है, ये आपका परफेक्ट टेंस का सेंटेंस है. बट ये परफेक्ट टेंस का सेंटेंस नहीं है, ये सिंपल सेंटेंस है. और जो सिंपल सेंटेंस होते हैं वो आपके डू और डस से बनते हैं. अब सेम इसमें भी देखिए, ही हैज़ नो मनी. तो अब इसमें भी हम ही के अकॉर्डिंग क्या लगाएंगे, डज ही हैव नो मनी क्वेश्चन मार्क. यू हैव अ स्पेयर पेंसिल, ये भी सेम वही है. अब यू के साथ क्या लगेगा, डू लगेगा, डज नहीं लगता है क्योंकि यू को हम प्लूरल मानते हैं. तो डू यू हैव अ स्पेयर पेंसिल. नेक्स्ट, He had nothing to say. अब had लगा हुआ है. Had का मतलब चीज़ें पास्ट में जा रही हैं. तो जब हम उसको प्रेजेंट की बात करते हैं तो वहाँ पे हम डू और डज लगाते हैं, लेकिन जब यही चीज़ पास्ट की होती है तो वहाँ पे हम डिड यूज़ करते हैं. सो वी कैन यूज़ हियर डिड ही हैव नथिंग टू से क्वेश्चन मार्क. क्लियर? नाउ कम फॉरवर्ड टू अवर नोटबुक. समझ में आया क्वेश्चंस क्या होते हैं और कैसे यूज़ करते हैं. नेक्स्ट, फर्स्ट एवरीबडी मैंशन द डेट 15/9/2020 एंड राइट द थाट. थाट इज स्टार्ट इन्वर्टेड कॉमा, द साइन ऑफ द क्वेश्चन मार्क इज दिस. ठीक है, ब्रैकेट में इसको हमने क्लोज कर दिया. आफ्टर अंडरलाइन चैप्टर फोर. चैप्टर क्या है, क्वेश्चंस. ओके, नाउ व्हेन द सेंटेंस आस समथिंग इज नोन एज क्वेश्चन. जब सेंटेंस कुछ पूछता है तो क्या कहलाता है, क्वेश्चन कहलाता है. सपोज फॉर एग्जाम्पल, What is your name? आपका नाम क्या है, ये हम पूछ ही तो रहे हैं आपसे. फिर नोट क्या है, इन द एंड ऑफ द सेंटेंस वी पुट क्वेश्चन मार्क. जो क्या होता है, एंड में सेंटेंस के हम क्या लगाते हैं, क्वेश्चन मार्क लगाते हैं. नाउ लिसन, यू हैव ऑलरेडी लिसन दैट देयर आर टू टाइप ऑफ क्वेश्चन मार्क. आपने देखा होगा कभी क्वेश्चन आपका व्हाट से शुरू होता है, कभी इससे शुरू होता है, कभी वेयर से शुरू होता है, कभी व्हाट से शुरू होता है. ये डिफरेंट होते हैं और ये डिफरेंट होते हैं. ये वो होते हैं जो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होते हैं. दीज आर द क्वेश्चन वर्ड दैट स्टार्ट फ्रॉम द हेल्पिंग वर्ब एंड दीज आर द क्वेश्चन दैट स्टार्ट विद द डब्ल्यू एच वर्ड. डब्ल्यू एच वर्ड में क्या आता है, व्हाट, हु, हाउ, व्हाय, वेयर, हु. ओके, ये डब्ल्यू एच वर्ड में आता है. इज, एम, आर, वाज, वर, हैज, हैव, हैड, विल, शैल, ये किस में आता है, हेल्पिंग वर्ब में आता है. सो नेक्स्ट है, देयर आर टू टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस. कैसे होते हैं क्वेश्चंस, होगा टू टाइप के क्वेश्चन होते हैं. एरो, इनको टू पार्ट में मैंने डिवाइड किया. स्टार्ट विद डब्ल्यू एच वर्ड, जो कि डब्ल्यू एच वर्ड से स्टार्ट होते हैं. ब्रैकेट में क्या लिखेंगे, व्हाट, हु, व्हाई, व्हिच, हूज, हुम, एक्सेट्रा. नेक्स्ट क्या होते हैं, स्टार्ट विद द हेल्पिंग वर्ब, जो हेल्पिंग वर्ब से स्टार्ट होते हैं. जैसे इज, एम, आर, वॉज, वर, has, have, do, does, did, etc. समझ में आया. टू टाइप्स के होते हैं इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस. फर्स्ट स्टार्ट विद डब्ल्यू एच वर्ड, सेकेंड स्टार्ट विद हेल्पिंग वर्ब. हेल्पिंग वर्ब से जो स्टार्ट होते हैं, इज, एम, आर, वॉज, वर, ओके, हैज़, हैव, हैड, डू, डज, डिड, एंड दैट स्टार्ट विद द डब्ल्यू एच वर्ड, वॉट, हु, वाई, विच, हुज, हुम, एक्सेट्रा. ठीक है, टू टाइप्स के होते हैं. तो पहले आपने पढ़ा व्हाट इज क्वेश्चन, एग्जाम्पल पढ़ा, क्वेश्चन मार्क कैसा होता है, उसके बाद टू टाइप्स ऑफ क्वेश्चन, स्टार्ट विद डब्ल्यू एच वर्ड एंड स्टार्ट विद द हेल्पिंग वर्ब. नाउ फर्स्ट यू सी द फॉर्मेशन ऑफ द इंट्रोगेटिव सेंटेंसेस. आई थिंक दिस इज एनफ फॉर द टुडे. नहीं तो फिर ज़्यादा हो जाएगा तो आप लोग को समझ में नहीं आएगा. इतना आज आप समझिए और टुमारो आई विल एक्सप्लेन यू हाउ विल वी फॉर्मेट अ इंट्रोगेटिव सेंटेंस. हम आज इसको नहीं पढ़ना है. टुमारो आई विल एक्सप्लेन यू कि क्या हम कैसे बनाते, वरना एक साथ बहुत ज़्यादा हो जाएगा. दैट इज़ क्लियर टू ऑल ऑफ यू. ओके, सो एवरीबडी अंडरस्टैंड इट वेरी क्लियरली. एंड इफ़ यू हैव एनी कन्फ्यूजन देन सी द वीडियो टू और थ्री टाइम्स. ओके, एंड इफ देयर इज एनी कन्फ्यूजन देन राइट इन कमेंट बॉक्स एंड लिसन वेरी केयरफुली बिकॉज आई विल आस्क क्वेश्चन रिलेटेड टू दिस. ओके, थैंक यू फॉर वॉचिंग द वीडियो. थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे.